हाय गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, विश यू अ वेरी हैप्पी मंडे। आज तबीयत थोड़ी सी ढीली है क्योंकि कल रात को मैं खिड़की खोल के सो गया था। रात को बहुत सारा मच्छर हो गया था घर पे, तो खिड़की खोला। मैं 7th फ्लोर में रहता हूँ, तो थोड़ी देर बाद रियलाइज़ किया कि घर में पूरा कोहरा भर गया है और मेरे ख्याल से उस वजह से कुछ ठंड लग गई होगी मेरे को, तो कफ एंड ऑल बहुत ज़्यादा हो गया। आप मेरे आवाज़ से ही समझ पा रहे होंगे कि कितना ज़्यादा दिक्कत हो रहा है बोलने में। बहुत बेस से बोल रहा हूँ मैं। तो आज काढ़ा बना के दिखाएंगे। अगर कफ है तो घरेलू नुस्खे आप कैसे फॉलो कर सकते हैं जिससे आप ठीक हो सकें। जैसे आज मेरा वर्क फ्रॉम होम है, अपने आप को ठीक रखना बहुत इम्पोर्टेंट है ताकि आप ठीक से काम कर पाए। तो काढ़ा बनाने के लिए कुछ साबुत मसालों की ज़रूरत पड़ती है। अब घर पे तो है नहीं, इसलिए मैंने जल्दी से ब्लिंकिट से ऑर्डर कर लिया। ब्लिंकिट में चेक किया तो उस टाइम पे 6 मिनट दिखा रहा डिलीवरी टाइम, तो मैंने जल्दी से नहा लिया और नहा के निकला, जस्ट रेडी हुआ और आ गया। तो आई नो मैंने शैम्पू किया, मेरे को नहीं करना चाहिए था, बट कल परसों और उसके बाद वाले दिन मेरे को ऑफिस जाना है, तो मेरे को टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। सुबह सुबह निकलना होता है, रात को आता हूँ मैं, वो स्केड्यूल आपको पता ही है। तो इसलिए मेरे को आज शैम्पू करना ही पड़ा। जल्दी से चेक कर लेते हैं हमारा ब्लिंकिट के बैग में क्या है। तेज पत्ता, दालचीनी, ये मैंने रोल ऑन मंगाया है मच्छर से बचने के लिए, तो इसका रिव्यू मैं कल दूंगा कैसा होता है ये। काली मिर्च, इलायची, छोटी इलायची और गुड़। तो ये सब आज मैंने मंगाया। तो जल्दी से काढ़ा बनाना देख लेते हैं, काढ़ा कैसे बनता है, और उसके बाद मैं आज अपना लॉगिन करता हूँ। तो काढ़ा बनाने के लिए हमको सिर्फ ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए: तेजपत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची, कुछ दाने काली मिर्च के, लौंग और गुड़। एक और इंग्रेडिएंट चाहिए जो है पानी। एक बर्तन में 1 गिलास पानी लेंगे, फिर तेज पत्ता को तोड़ के डालेंगे, दालचीनी डालेंगे, इसके बाद छोटी इलायची को छील के फिर डालेंगे, लौंग डालेंगे, काली मिर्च डालेंगे, गुड़ डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब इस पानी को आधा होने तक उबालते रहेंगे। जब आधा हो जाएगा तब इसको आराम से एक जगह छान लेंगे। तो ये रहा हमारा काढ़ा। तो ये आपको दिन में 2-3 बार पीना है, और आपका जो जितना भी कफ वगैरह है वो लिक्विडिफाई हो जाएगा, मतलब सॉलिड कुछ नहीं रहेगा और सब निकल जाएगा। थोड़ा सा गुड़ भी डाला है जिससे थोड़ा मीठा लग रहा है, और जो गरम मसाले हमने इसमें डाले हैं उसका भी एक अलग से फ्लेवर निकल रहा है और थोड़ा हिट भी कर रहा है। तो छोटा सा ब्लॉग था, काढ़ा बनाना दिखाना। ये काढ़ा बनाने की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी आप बताना, और घर में कभी भी आप लोगों को कफ हो, कोल्ड एंड कफ हो, तो इंस्टेड ऑफ कफ सिरप लेने से अच्छा है आप लोग ये काढ़ा लीजिए। सेकेंड थिंग, जो कि मेरा अपना टोटका है, जब भी कभी तबीयत खराब होती है, आई डिस्ट्रैक्ट माई माइंड फ्रॉम तबीयत खराब, क्योंकि जितना मेरे को लगता है कि मैं इसको इम्पोर्टेंस दूंगा वो उतना ही ज़्यादा मेरे ऊपर हावी हो जाएगा। तो डिस्ट्रैक्ट योर माइंड फ्रॉम दैट पर्टिकुलर थिंग, वो देखने अपना ठीक हो जाता है। तो मौसम चेंज हो रहा है, अपना ध्यान रखिए। सुबह गर्मी होती है, शाम को सर्दी पड़ जाती है, कोहरा हो जाता है, तो इसलिए अपना ध्यान रखिए, एक अच्छा लाइफस्टाइल फॉलो कीजिए और खुश रहिए। तो आज का वीडियो बस यहीं तक। बताना कैसे लगा आप लोगों को, और कल मिलते हैं एक और नए ब्लॉग के साथ।
तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, बाय।